नमस्कार जी, मैं डॉक्टर सत्यदेव यादव, न्यूरोथेरेपिस्ट। और मैं आज आपको बताना चाह रहा हूं कि अब सर्दी का मौसम हो रहा है तो जुकाम का होना लाजमी है। तो इस जुकाम को दूर करने के लिए हमारे न्यूरोथेरेपी में दो बेहतरीन पॉइंट बताए गए हैं। वो है 8 चेस्ट ओनली, राइट चेस्ट ओनली। तो इस तरफ से ऐसे पेशेंट को ऐसे यहाँ से पकड़ेंगे और चेस्ट के ऊपर से ऐसे घिसाई करेंगे, एक ऐसे ऐसे 12 24 बार करेंगे, 12 फिर 12। फिर उसके बाद उल्टा लेटाएंगे के बाद 4 डाउन एरो, ऐसे 1 2 3 4। हमारे जुकाम में बहुत ही जबरदस्त पॉइंट है। नमस्कार जी, मैं डॉक्टर सत्यदेव यादव, न्यूरोथेरेपिस्ट। और मैं आज आपको बताना चाह रहा हूं कि अब सर्दी का मौसम हो रहा है तो जुकाम का होना